हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं आई एम फाइन एज वेल। तो गाइस, ये मैं 2 डेज़ का व्लॉग आपके साथ शेयर कर रही हूँ। वॉइस रिकॉर्ड कर रही हूँ क्योंकि कहीं कहीं पर वॉइस का काफ़ी इशू हो रहा था, तो मैंने सोचा कि मैं वॉइस रिकॉर्डिंग करके ही लगा दूँ। एनीवेज़, आप लोग सुनाएं कैसे हैं? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। सॉरी, ये मैस आप लोगों को दिख रहा होगा, बट ये मैं शामी कबाब चढ़ा रही थी। मैंने रमज़ान की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी है क्योंकि मैं नहीं चाहती कि लास्ट मिनट तक मेरी सारी चीज़ें पेंडिंग में रहें। इट्स बेटर कि आप टाइम से पहले ही सब चीज़ें तैयार कर कर रख दें। तो बस ये कल मॉर्निंग का टाइम था, मैंने कबाब चढ़ा दिया था। काफ़ी सिंपल और इजी रेसिपी है, मैं इसकी शेयर करूँगी। और मैं ब्रेकफास्ट करने के लिए बैठ गई थी। मैं जो कॉस्टको से जैम लेकर आई थी गाइस, मैंने ब्रेड टोस्ट करके उसके साथ खाया। बहुत ही अच्छा जैम था। उसके अंदर कोई भी किस्म के प्रिजर्व कोई चीज़ नहीं थी। बिल्कुल ही क्या कहते हैं, कम फ्रेश स्ट्रॉबेरीज़ थी, शुगर थी और बहुत ही प्योर होम मेड काइंड ऑफ जैम था। मुझे बहुत अच्छा लगा, लाइट स्वीट वाला। तो बस मैंने एक टोस्ट और एक जैम के साथ एक टोस्ट कर कर खाया। और उस दिन मैं इकबाल फूड गई थी, वहाँ से मैं थोड़ी बहुत चीज़ें लेकर आई। मुझे समोसे की पट्टी नहीं मिल रही थी समोसे बनाने के लिए, और काफ़ी और भी थोड़ी बहुत चीज़ें चाहिए थी क्योंकि नेक्स्ट डे जो है, 1-2 दिन कमिंग डेज़ में स्नो वार्निंग थी काफ़ी ज़्यादा ना। तो मैं सारी प्रिपरेशन पहले से ही प्रिपेयर किया। मैं सारी चीज़ें स्टॉक अप करना चाह रही थी क्योंकि वेदर का यहाँ पे कुछ पता नहीं होता, वेदर एकदम से जल्दी ख़राब हो जाता है और स्नो की वार्निंग भी आ गई थी। तो मैंने सोचा कि मैं पहले से ही सारी चीज़ें जमा कर लूँ ताकि मेरा नेक्स्ट वीक जो है, मैं रमज़ान के समोसे और रोल की भी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दूँ। एक वीक में मैं एक ही चीज़ कर सकती हूँ, तो मैंने इस वीक में कबाब बना कर रख दिया। अब नेक्स्ट वीक में मेरा टारगेट है कि मैं समोसे और स्प्रिंग रोल स्टार्ट कर दूँ, तो मैं उसकी भी रेसिपी शेयर करूँगी। बस यहाँ पर मैंने नाश्ता करा और चीज़ें वगैरह मैंने डीप फ्रोस्ट करके रख दी थी ताकि कुकिंग भी करनी थी मुझे। तो बस मैंने यहाँ पर मैं जो शामी कबाब बनाती हूँ काफ़ी सिंपल होते हैं लेकिन बहुत ही टेस्टी होते हैं। मैं जो हूँ बस कबाब को बीफ को मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया। जब बीफ के ऊपर जो है फोम आ गया तो फिर मैंने उसको साफ़ करके और फिर उसके अंदर मैंने चने की दाल डाली, भिगो कर रखी हुई थी। जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला और क्या कहते हैं, थोड़ी सी हल्दी डाली, ज़ीरा डाला और साबुत लाल मिर्चें डालकर उसको मैंने पकने के लिए छोड़ दिया। दैट्स इट। जब वो उसका पानी बिल्कुल खुश्क होने लग गया तो फिर मैंने उसके अंदर जो है गरम मसाला और क्या कहते हैं, कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर डाला। दैट्स इट। मैंने इसके अंदर कोई भी साबुत गरम मसाला नहीं डाला। मैंने सिर्फ इसके अंदर जो है पिसा हुआ गरम मसाला और क्यूमिन पाउडर डाला। जब गोश्त बिल्कुल गल गया और उसका पानी ड्राई होने लग गया था, आप यकीन करें गाइस, इतना अच्छा कबाब बने उसके, बिल्कुल मुंह में भी कोई साबुत गरम मसाला नहीं आ रहा था और सिंपल से प्लेन और बहुत ही अच्छे बने। आप ट्राई कीजिएगा। बस आप कबाब में जो है चने की दाल मैंने हाफ़ कप ली क्योंकि बहुत ज़्यादा दाल अच्छी नहीं लगती, तो गोश्त की क्वांटिटी ज़्यादा होती है और दाल की काफ़ी कम होती है। तो मैं इस तरीके से बनाती हूँ क्योंकि हम लोग को ज़्यादा दाल वाले कबाब पसंद नहीं है। तो बस आप क्या कहते हैं, मीट लेंगे आप और उसके अंदर थोड़ी सी दाल ऐड करेंगे, जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे, हल्दी ऐड करेंगे,
साबुत लाल मिर्चें अपनी हिसाब से डाल देंगे और ज़ीरा डालकर इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। जब इसका पानी जो है ड्राई होने लगेगा तो एट द एंड आप जो है इसमें गरम मसाला पाउडर और ज़ीरा पाउडर डाल के इसका पानी और मज़ीद ड्राई करके कबाब को पीस लेंगे और उसके अंदर प्याज, हरा धनिया, पुदीना और हरी मिर्चें और अंडा डाल दें। अगर आपको अंडे की स्मेल नहीं अच्छी लगती तो आप अंडा नहीं डालें। अगर आपको अंडे की स्मेल सही लगती है तो आप क्या कहते हैं उसमें एग डाल सकते हैं। ये देखिए कबाब जो है मेरा ऑलमोस्ट रेडी हो गया था। मैंने इसके अंदर सारी चीज़ें ऐड कर दी थी और इसको मैं बस लास्ट मिनट पे भून रही थी। बस ये बिल्कुल मेरा कबाब रेडी था। बस अब मैं इसको जो हूँ पीस, जब ये ठंडा हो गया तो मैंने इसको पीस कर दिया और नेक्स्ट डे फिर मैंने जो है इसकी टिकिया वगैरह बनाकर रख दी, फ्रीज़र के अंदर फ्रीज़ कर दी। तो बस यही मेरा कल का डे था। अब कबाब बनाने में भी गाइस पूरा दिन ही तकरीबन लग जाता है, लेकिन मैं जब भी शामी कबाब या कोई भी इस तरह की चीज़ बनाती हूँ तो मैं इसको 2 डेज़ में करती हूँ। आई एम नॉट इन रश और हरी के मैं इसको एक ही दिन में ही सारा कंप्लीट करूँ। एक दिन में मैरिनेशन बना कर रखती हूँ और दूसरे दिन मैं फिर इसको क्या कहते हैं कंप्लीट करती हूँ। बस यहाँ पर जो है मैं जा रही थी ग्रॉसरी करने, इकबाल फूड रिजवे प्लाज़ा जा रही थी मैं। ये जो है काफ़ी फेमस रिजवे प्लाज़ा है GTA मिसिसागा का। ये समझे देसियों का हब है। यहाँ पर काफ़ी रश रहता है, लोग बहुत आते हैं यहाँ पर। और ये यहाँ पे हर तरह के रेस्टोरेंट हैं, क्लोथिंग की शॉप है, ज्वेलरी शॉप है, सलोन्स हैं, क्या नहीं है यहाँ पर। तो ये मेरे घर से काफ़ी करीब था। मुझे कुछ सामान चाहिए था ग्रॉसरी का। ये आज का दिन था तो मैं बस यहाँ पर ग्रॉसरी करने के लिए आई थी थोड़ी बहुत, क्योंकि शाम में जो है स्नो वार्निंग थी तो स्नो पड़नी थी शाम में। तो बस मैं यहाँ पर ग्रॉसरी वगैरह करने आई थी। ये प्लाज़ा जो है काफ़ी मशहूर है। यहाँ पे इवन US वगैरह के भी लोग जब यहाँ पर आते हैं तो मस्ट है इस प्लाज़ा में आना, क्योंकि ये देसियों का समझ लें हब बन गया है। समर में तो आप किसी भी टाइम यहाँ पर चले जाएं, इतना ज़्यादा रश होता है यहाँ पर कि बस, लेकिन काफ़ी रौनक रहती है, काफ़ी अच्छा लगता है यहाँ पर आकर। ये अभी सुबह के 8:30 के बाद का टाइम था, 9 बजे जो है ग्रॉसरी स्टोर खुलता है। तो मैं यहाँ पर वेट कर रही थी। अभी ये आपको पार्किंग खाली लग रही है, लेकिन आप यकीन करें विद इन फ्यू मिनट्स यहाँ पे गाड़ियाँ खड़ी हो गई थी आकर, क्योंकि सुबह के टाइम ही इस ग्रॉसरी स्टोर में रश हो जाता है। लोग सामान वगैरह लेने के लिए फ़ौरन ही आ जाते हैं। तो अगर आप लोग कनाडा में कहीं पे भी रहते हैं तो जब भी आपका ओंटारियो मिसिसागा आना हो तो ये रिजवे प्लाज़ा ज़रूर आइएगा। ये समझे देसियों का अड्डा है बेसिकली। यहाँ पे आपको बड़ा ही मज़ा आएगा। कोई इवेंट हो, फॉर एग्ज़ाम्पल कोई भी फेस्टिवल होता है, लाइक कोई भी इंडिपेंडेंस डे होता है किसी भी कंट्री का, यहाँ पर लोग सेलिब्रेट करते हैं। थोड़ा सा शोर शराबा भी होता है, तो अब यहाँ पे सख्ती कर दी है। आई डोंट नो कितनी सख्ती है, क्योंकि मैं रात में अभी यहाँ पर सर्दियों में आई नहीं हूँ। लेकिन आप यकीन करें ये 2 प्लाज़े हैं, एक रोड क्रॉस करके इतना बड़ा प्लाज़ा है और एक ये, और पार्किंग स्पॉट फुल हो जाती है कि इनको पार्किंग बंद करनी होती है। इतनी ज़्यादा यहाँ पे पार्किंग की स्पेस है, लेकिन लोग इतने आते हैं दूर दूर से कि वो सारी पार्किंग लॉट भी फुल हो जाती है। अभी समर आएगा तो मैं आपको समर में यहाँ का नज़ारा कराऊंगी, दिखाऊंगी यहाँ पर कि कितना रश होता है। लेकिन मज़ा भी आता है। अगर आप फैमिली के साथ आए हैं तो आई रिकमेंड यू कि आप शाम के टाइम आए, रात के टाइम ना आए, क्योंकि रात के टाइम पे काफ़ी डिफरेंट किस्म के लोग भी घूम रहे होते हैं। तो वो फैमिली के लिए, फॉर मी पर्सनली आई डोंट प्रेफर टू गो एट नाइट टाइम with family, other than you can go anytime in the evening or afternoon, especially on weekends or in summer. It looks very nice and the environment is really good.
और यहाँ पे फ़ूड भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा मिल जाता है हमें, यानी कि सोचना पड़ता है कि हम क्या खाएं। इतने ऑप्शंस हैं कि आप का जो दिल चाहे आप खा सकते हैं। इधर हर तरह का देसी फूड है, शावरमा है, इराकी है, इजिप्शियन है, मैक्सिकन है, इंडियन है, चाइनीज़ है, हर तरह का आपको यहाँ पर फूड मिलता है। तो बस मैं यहाँ पर अभी बैठी हुई थी, अब जैसे ही खुलेगा अब ग्रॉसरी स्टोर तो फिर मैं अंदर जाऊँगी। बस मैं यहाँ पर ग्रॉसरी स्टोर आ गई थी। आप यकीन करें अल्हम्दुलिल्लाह जितना अल्लाह का शुक्र अदा करें कम है। आई थिंक आप इंडिया, पाकिस्तान कहीं पे भी रहें वहाँ पर भी आपको इतनी चीज़ें वैरायटी नहीं मिलेंगी जितनी यहाँ पे मिल जाती हैं। दुनिया की हर चीज़ मिल जाती है यहाँ पर। हर मुल्क का जो है स्पाइसेस मिल जाते हैं, हर मुल्क की इंग्रेडिएंट्स यहाँ पे मिल जाते हैं, यानी कि हमें कोई परेशानी नहीं होती यहाँ पर। और अल्हम्दुलिल्लाह दिस इज़ वन ऑफ माय फेवरेट ग्रॉसरी स्टोर, इट्स क्लोज टू माय हाउस। और यहाँ पे मुझे गोश्त वगैरह अच्छा मिल जाता है। और यहाँ पर जो है रमज़ान की भी डील लगी हुई थी। मैं जो समोसे की पेस्ट्री ढूंढ रही थी वो मिल नहीं रही थी मुझे कहीं, तो मैं यहाँ पर भी देखने आई बट मुझे यहाँ पर भी मिली नहीं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे किसी और ग्रॉसरी स्टोर से मिल गई थी। तो बस मैं इधर स्प्रिंग रोल और समोसे की पेस्ट्री वगैरह देख रही थी और काफ़ी सारी स्पेशल डील्स भी लगी हुई थी चीज़ों पर, तो मैंने अवेल की क्योंकि रमज़ान के मौके पर उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ों पर डील वगैरह भी लगाई हुई थी जो कि महंगी होती हैं और आफ्टर डील काफ़ी अच्छी चीज़ें मिल गई थी। ये जो मैंने लिए ये स्प्रिंग रोल इससे काफ़ी अच्छे बनते हैं। अमूमन लोग यही स्प्रिंग रोल समोसे के लिए भी यूज़ करते हैं जिनको बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची समोसे पसंद होते हैं, बट आई यूज़ दिस फॉर ओनली स्प्रिंग रोल्स। समोसे के लिए मैं डिफरेंट वाली यूज़ करती हूँ, मुझे ये वाली समोसे के लिए नहीं अच्छी लगती है। वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि मैंने कौन सी समोसे की पट्टी ली थी। बस मैं अभी थोड़ी कंफ्यूज हो रही थी, समझ में नहीं आ रहा था कि मैं समोसे की भी लूँ डिफरेंट कंपनी की कि नहीं, कि मैं ताज़ा वालों की यूज़ करती हूँ। मैं दिखाऊंगी, वो बहुत अच्छी है अगर आप घर में समोसे बनाते हैं तो यहाँ पर भी देखिए हर चीज़ थी। आप वॉलमार्ट चले जाएँ वहाँ की भी हर चीज़ यहाँ होती है, बट हलाल ग्रॉसरी स्टोर का ये फ़ायदा है कि यहाँ पे अगर कोई फ्रोज़न आइटम भी रखा हुआ है तो वो हलाल ही होगा, ये नॉन हलाल कोई भी आइटम यहाँ पर नहीं होगा। तो ग्रॉसरी स्टोर्स में रखी हुई हर चीज़ की ये अच्छी बात होती है कि यहाँ पे हर चीज़ हलाल होती है। हलाल ग्रॉसरी स्टोर्स की इंडियन में तो आपको हलाल और हराम दोनों ही ऑप्शन मिल जाएंगे, लेकिन पाकिस्तानी ग्रॉसरी स्टोर्स की ये अच्छी बात होती है कि यहाँ पे हर चीज़ हलाल ही होती है, नॉन हलाल नहीं होती है। बस एक ये भी कोई थी समोसे की पट्टी, लेकिन मुझे समझ में नहीं आई, इसमें कंफ्यूज थी क्योंकि मैं इतनी मेहनत से समोसे बनाऊँ और वो ख़राब ही हो जाए, तो मैंने ये पट्टी नहीं ली। मैंने जो है लास्ट ईयर जो मैंने यूज़ की थी मैंने वही ढूंढ के ख़रीदी। बस यहाँ पर मेरी थोड़ी बहुत शॉपिंग हो गई थी, फिर मैं जाने के लिए रिसेप्शन पे काउंटर पे जाने के लिए जा रही थी बेसिकली। तो मैं बस इधर उधर देखती हुई जा रही थी कि कहीं कोई डील आई हुई कि नहीं। यहाँ पे भी देखें शान के मसाले सिर्फ 99 सेंट के थे, वरना कहीं कहीं जो है ज़्यादातर इनकी प्राइस $1 या $2 कुछ सेंट होती है, तो वो 99 सेंट्स के लगे हुए थे यहाँ पर। तो ये अच्छी चीज़ थी कि आप इस स्टोर कर लें, और अभी कुछ पता भी नहीं है आगे जाके चीज़ें अभी और महंगी हो जाएं, वैसे ही सुनने में आ रहा था। तो बेहतर है कि आपको कोई सेल मिलती है तो आप वो चीज़ स्टोर कर लें, वो ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पे देखिए घी भी थे गाइस, यहाँ पर घी पर ना बड़ी आफत आई हुई होती है क्योंकि यहाँ पर इंडियन और बहुत सारे लोग जो हैं पाकिस्तानी भी इवन घरों में ही ज़्यादातर आजकल कॉन्सेप्ट हो गया देसी घी बनाने का। तो पता नहीं वो ये घी ले जाकर भी इसको और मज़ीद वो करते हैं क्या, घी बहुत महंगा है यहाँ पर। तो जब वो सेल आती है ना गाइस घी पर, तो लोग ना घी उठा उठा कर ले जाते हैं। मैं तो एक ही डब्बा लाती हूँ, यकीन करें महीनों चलता है। मैं तो खैर घी इतना यूज़ करती भी नहीं हूँ, लेकिन बहुत सारे लोग घी का इस्तेमाल बहुत करते हैं कुकिंग में।
तो यहाँ पे घी जो है ना हमेशा मोस्टली ज़्यादातर आउट ऑफ स्टॉक ही रहता है। तो घी भी यहाँ पर सबसे बड़ा वाला 24.99 का था। और भी मुख्तलिफ़ चीज़ों पर पल्प वगैरह पर भी सेल थी। पल्प जो है वो मीठा वगैरह बनाने में काफ़ी लोग यूज़ करते हैं, तो उस पर भी सेल थी। यानी कि सेलेक्टेड आइटम पर सेल थी, लेकिन थी। अब जैसे कराची आइटम मैंने कभी ट्राई नहीं करा, ये कराची बन कबाब, यूनाइटेड किंग का बन कबाब, लेकिन इसको आई थिंक ये मैंने सुना है कि अच्छा होता है। मैं प्रेफर नहीं करती हूँ फ्रोज़न आइटम, मैं घर में बनाना पसंद करती हूँ। तो बस ये था। फिर यहाँ पर इन्होंने रमज़ान की भी डेकोरेशन रखी हुई थी, मुझे ये अच्छी लगी हैंग करने वाली गोल्डन कलर की, तो मैंने बस एक ये भी दी। और बस मैंने सामान वगैरह का पे करा। यहाँ पे रमज़ान की थोड़ी बहुत डेकोरेशन मैंने देखी, एक दो चीज़ें मैंने रमज़ान की डेकोरेशन की लिए भी, वैसे मैंने तीमों से ऑर्डर कर दी थी, तो मैंने वो रखी। बस यहाँ पर जो है आज मैं बनाई थी फ़िली चीज़ स्टेक स्लाइडर्स। इतना मज़े का बना कि मैं बता नहीं सकती आपको। उसके लिए बस मैंने हल्के से ऑयल में ये प्याज और कैप्सिकम डाल के कैरामलाइज़ कर लिया। मुझे इसको ज़्यादा ब्राउन नहीं करना था। और गार्लिक काट के मैंने डाला ना, गार्लिक और ब्लैक पेपर और नमक डाल के मैंने इसको सौते करके निकाल दिया कैरामलाइज़ करके। फिर मैंने बटर डाला, बटर के अंदर मैंने स्टेक के जो हैं बीफ स्टेक लेकर आई मैं, उसके मैंने बिल्कुल पीसेस कर लिए, पतले पतले स्ट्रिप्स में काट के उसको गार्लिक के बटर के अंदर डालकर फ्राई कर लिया और उसका सारा पानी खुश कर लिया। अब मैंने इसके अंदर जो है क्या करा, पेपरिका, वॉस्टेस्चरशायर सॉस डाली, बीफ ब्रोथ डाला और गार्लिक और पेपर डालकर, ब्लैक पेपर नमक डाल के बनाया। और गाइस ये आप देखें इतना मज़े का बना कि मैं बता नहीं सकती हूँ। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल का ये बना, इसमें कुछ भी मैंने ख़ास नहीं डाला। ब्लैक पेपर, पेपरिका पाउडर, नमक, वॉस्टेस्चरशायर सॉस और बीफ ब्रोथ डालकर उसको फ्राई कर लिया और मेल्टेड चीज़ डालकर बन के ऊपर बटर की हल्का सा ब्रश करके और फिर इसको 2 मिनट के लिए बेक करने के लिए छोड़ दिया और मेरा ये तैयार था। बस मैंने कहा कि फिर मैं आपको स्नो स्टॉर्म भी दिखा दूँ। ये अभी रात का टाइम था यहाँ पर और स्नो स्टार्ट हो चुकी थी, वार्निंग थी कि स्नो काफ़ी पड़ेगी। तो मैंने कहा कि मैं ये भी आपको थोड़ा सा दिखा दूँ कि देखिए यहाँ पे स्नो स्टार्ट हो गई थी। आई होप आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगी। गाइस काइंडली प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए गाइस अल्लाह हाफ़िज़।